ध्यान रखना है कि खांसी अगर 2 हफ्ते से ज़्यादा है, खांसी के साथ बुखार है, खांसी के साथ चेस्ट पेन है, खांसी के साथ बलगम में खून आ रहा है, या फिर खांसी के साथ वेट लॉस और भूख न लगना, इस तरह की दिक्कत हो रही है तो खांसी मतलब दिक्कत है और आपको लंग सप्ली चेक करना चाहिए। सांस की दिक्कत ये है कि ये नॉर्मली सांस किसी की फूलनी नहीं चाहिए। अनलेस आपको कोई प्रॉब्लम है तभी आपकी सांस फूल सकती है।